वेलकम टू योर स्मार्ट न्यूज़। योर स्मार्ट न्यूज़ में आज आपका यहाँ पे स्वागत है। लोकल ट्रेन को लेके आज लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है। सभी आम जनता को अब बहुत जल्द अनुमति दिया जाएगा लोकल में सफ़र करने के लिए। महाराष्ट्र में सोमवार से लॉकडाउन में अब और भी ढील दिया जाएगा और देखा जाए तो अब बहुत जल्द जिस भी जिले में कोरोना वायरस के आंकड़े कम होते देखने को मिल रहा है उन सभी जिलों में पूरी तरीके से राहत मिल जाएगा। सोमवार से सभी दुकानें, सभी मॉल, हर एक चीज़ों को खोलने की अनुमति मिल चुकी है। तो ये आज की सबसे लेटेस्ट अपडेट है कि अब विचार किया जा रहा है कि लोकल ट्रेन में भी जल्द से जल्द अनुमति दिया जाए। तो देखा जाए तो जो हर एक जिलों को लेवल नंबर 1 और लेवल नंबर 2, 3, 4 पे इस तरीके से रखा गया है। जो भी जिलों में कोरोना वायरस के आंकड़े पूरे कम है उसको लेवल नंबर 1 पे रखा गया और सभी चीज़ों को खोलने की अनुमति मिल चुकी है। इस बीच में बीएमसी कमिश्नर का मानना है कि अब लोकल ट्रेन पर भी विचार किया जाए। कल एक बार वापस से बातचीत होगी, वापस मंत्रियों की बैठक होगी जिसमें बातचीत की जाएगी लोकल ट्रेन की राहत को लेके। इस बीच में यहाँ पे रेलवे अधिकारी की तरफ से लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है कि जितने भी दुकानों में सभी मजदूर काम करते हैं तो सबसे पहले उन सभी मजदूरों को अनुमति दे दिया जाए, क्योंकि सभी मजदूरों को देखा जाए तो अब सभी दुकानें खोलने की अनुमति मिल चुकी है। इसलिए सबसे पहले सभी मजदूरों को अनुमति दिया जाए, उसके बाद ही बाकी के आम जनता को 15 जून के बाद ही राहत दिया जाए। तो इस बीच में यहाँ पे कल एक बार फिर से बातचीत होगी और कुछ नए नियम बनेंगे उन सभी मजदूरों के लिए। और सोमवार के दिन से कोशिश जारी की जा रही है कम से कम दुकानों में काम करने वाले सभी मजदूरों को राहत मिल जाए लोकल ट्रेन में सफ़र करने के लिए। तो कोई और भी अपडेट मुझे मिलेगी लोकल ट्रेन को लेके आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करूँगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।